Hi, good morning, my dear student. Today we are going to discuss class 1260. Class 1260, chapter Kings, Farmers and Towns. Dear student, as you know that in this chapter, in my study class, what we read? We discuss about the chapter topic, the rise of Magath. Rise of Magath, it means how Magath became the most powerful empire during 6th century BC. It means during 6th century BC, how Magath became more powerful than other Mahajanapad. This point is very important, and on the basis of this point you can easily understand, and it is helpful for us to understand that how the Magath become powerful. And second thing which you have to understand, कि मगध जो जो 16 महाजनपदों में था, 16 महाजनपदों में था, कैसे मगध भी कहें पावरफुल एम्पायर, ये शक्तिशाली साम्राज्य के रूप में कैसे कन्वर्ट हुआ, ये सारे प्रश्नों का उत्तर हम इन चीजों से समझ सकते हैं। माय डियर स्टूडेंट, आई होप यू आर गेटिंग अंडरस्टैंड दैट दिस टॉपिक, बिकॉज इन माय स्टडी क्लास आई डिस्कस, आई गिव द टॉपिक, आई गिव द पॉइंट्स ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू कैन रियली अंडरस्टैंड द इंफॉर्मेशन दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड। सो माय डियर स्टूडेंट, Magath became powerful, more powerful than other Mahajanapad. Why? What was the reason behind that? The question mark. This question come into your mind. आपके दिमाग में ये प्रश्न आना चाहिए, आपके जहन में ये प्रश्न इसलिए आना चाहिए क्योंकि हमने कल इन चीजों पर बातें की थी और हमने कहा था कि मगध की जरूरतों के लिए, आवश्यकताओं के लिए कुछ चीजें अवेलेबल थी, मगध को वो सारी चीजें एक आदर्श अवस्था उपलब्ध करा रही थी जिससे मगध एक पावरफुल एम्पायर के रूप में कन्वर्ट हो रहा था। माय डियर स्टूडेंट, दिस इज व्हाट आई एम टेलिंग यू, एंड वन मोर थिंग आल्सो इन्फॉर्म यू, द थर्ड पॉइंट व्हिच इज इंपॉर्टेंट दैट द वासुदेव शरण अग्रवाल VS अग्रवाल व्हाट अकॉर्डिंग टू हिम द फर्स्ट मिलेनियम BC, इट मीन्स 1000 BC, the 500 BC, this era would be called महाजनपद एरा। VS अग्रवाल ने कहा कि 1000 ईसा पूर्व से 1000 BC से 500 BC के काल को यदि आप लें तो इसको आप महाजनपद एरा के नाम से जान सकते हैं। महाजनपद एरा
Why I am telling Mahajanapadera? Because during that time, not only in the northern part of India, but also in the southern part of India, we have also, if you will mildly observe about the text, about the archaeological findings, about the other things, it is very clear that the 16th Mahajanapada was habitated during that time. Unka sthapna ho chuki thi. Except 16th Mahajanapada, nowadays the modern historian believe that कि आज भारत में 16 महाजनपदों के अलावा और भी महाजनपद, इससे भी अधिक महाजनपद रहे होंगे. जैसे पाणिनी अपने अष्टाध्यायी में, पाणिनी अष्टाध्यायी अष्टाध्यायी किसने लिखा? पाणिनी ने. पाणिनी का अष्टाध्यायी, Pāṇini was the great grammarian during 6th century BC. He explained the 22 Mahajanapadas. This is very important. Second thing, if you will observe the Panchamarga, according to them, Mahajanapada was flourished not only northern part, India, but also it was spread on southern region. This is the new research. Ab inko map pe dekhiye. If you will see this map, this is Indian continent map. The northern part of India, the 15 Mahajanapada and Asmak sometime Aswak, this is capital kya thi? पोतर, पोटन आर पोटली, वो आंध्र प्रदेश में, एपी में, आंध्र प्रदेश की गोदावरी नदी के तट पर स्थित था. लेकिन और भी छोटे छोटे स्टेट रहे होंगे साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, ऐसा मानना है बात के इतिहासकारों. वो कहते हैं कि अगर हम पंचमार्ग के आधार पर देखें तो हमें पंचमार्ग साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में दिखाई देता है. 1998 में जब कर्नल कोल्डविल ने पंचमार्ग ढूंढा कोयम्बटूर के, केरल के कोयम्बटूर से, तो ये प्रूव कर रहा था कि ये वहां पे कैसे पहुंचा. हाउ कैन इट विल इट वुड रीच देयर. व्हाट आई वांट टू टेल यू डियर स्टूडेंट, आई वांट टू इन्फॉर्म यू दैट कि this was the medium, this was the path for the information about Mahajanapadas. Ki humne ek cheez dekha ki 16 Mahajanapad jab Bharat mein bane, Indian continent mein bane, usme kuch cheezon ka vistar hua tha. Kaun kaun si cheezein vistrit hui thi? Wo cheezein thi marketing, wo cheezein thi coins, wo cheezein thi science and technology, wo cheezein thi रिलीजियस रिवोल्यूशन, वो चीजें थी इकोनॉमिकल डेवलपमेंट. तो इस आधार पे क्वाइंस सबसे महत्वपूर्ण रोल था ट्रेड एंड ट्रांसपोर्टेशन के लिए. और क्वाइंस के रूप में पंचमार्ग, विच वॉज द फर्स्ट नेशनल क्वाइंस ऑफ इंडिया,
that was found in the southern part of India. So that's why we can say that it may be possible कि महाजनपद साउथ में रहे होंगे. मैंने आपको बताया था चुल कलिंग जातक, चुल निदेश, महावस्तु, कथा सरित सागर, तमाम सारे बौद्ध और जैन ग्रंथों में साथ साथ ब्राह्मणिकल टेक्स्ट में भी महाजनपदों के बारे में उल्लेख किया गया. अब आज सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है? फर्स्ट व्हाट वी डिस्कस टुडे, वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट हाउ मगध बिकेम द मोर पावरफुल. मगध कैसे पावरफुल बना, आइए देखते हैं इन चीजों को एक बार. This is very easy to understand that how Magad become more powerful, rise up Magad. Rise up Magad को समझने के लिए इसको हम कई सारे कैटेगरी में बांटेंगे और फिर इनके आधार पे हम इसको समझने का प्रयास करेंगे. पहला, first, it would be political. Political causes. Political cause क्या था भाई? कहता है कि अगर आप देखें तो मौर्य डायनेस्टी तक के पहले के शासकों के बारे में, हरियंक, हरियंक डायनेस्टी, देन आफ्टर शिशुनाग, डायनेस्टी, देन आफ्टर हरियंक, शिशुनाग, नंद, देन आफ्टर मौर्य डायनेस्टी, then after Sungas. And then after the Kusanas and Satavahans. चलिए हम कुसाना और सातवाहन को नहीं काउंट करते, हम सिर्फ सुंग तक पढ़ते हैं, सुंगा डायनेस्टी तक. हरियंक में बिंबिसार, अजात शत्रु, उदाई भद्र, शिशुनाग स्वयं था, कालाशोक. ये कालाशोक कौन था? We will discuss the Buddhist council in the chapter 4, where I discuss that the second Buddhist council किस किस में हुई थी. Second Buddhist council इसी कालाशोक के समय हुई थी, वैशाली में. तो कालाशोक, नंदवंश, महापद्मनंद, एंड घनानंद, मौर्य डायनेस्टी में चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त बिंदुसार, अशोक, और फिर सुंगा डायनेस्टी में पुष्यमित्र, अग्निमित्र, इसके बाद तो हम सारे.
especially the rise of Magad during 6th to 4th century. अगर इस काल के बीच पढ़ेंगे 4th century BC तक, तो हमें मौर्यन तक पढ़ना पड़ेगा या 3rd तक लाते हैं, 3rd तक, तो मौर्यन तक पढ़ेंगे। लेकिन अगर 2nd और 1st तक लाए हम, 2nd century BC और 1st century BC, वी हैव टू टेक द सुंगा डायनेस्टी आल्सो। तो अब पॉलिटिकल रीजन में इतने एबल किंग्स थे, राजा थे, जिन्होंने मौर्य एम्पायर को डेवलप किया, मौर्य साम्राज्य के विकास, सॉरी मगध के विकास में योगदान दिया। मगध को एक इंपीरियल फॉर्म बनाने का काम इन महानतम राजवंशों ने किया। दिस वॉज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स विच यू हैव टू अंडरस्टैंड। ओके, लेट मी एक्सप्लेन द डेट्स एंड ओके। सो विदाउट डेट the meaning of this explanation is not so good. Okay, let us discuss. आइए बात करें 544 to 494 BC, 594 BC तक हरियंग वंश, 444 to 366 BC, then after Nandwal 366 to 322 BC, then after Mauryan dynasty 322 to 184, and then after Sunga dynasty 184 to 148 and later. This was the time period. They did very hard work. कि मगध एक संपूर्ण और विकसित राज्य में। हम जब इनकी अपॉर्चुनिटीज को बात करेंगे, तब हम देखेंगे कि किस तरीके से इन राजाओं ने मगध के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो आप यहां से पॉलिटिकल कॉजेस में लिख सकते हैं द एबल रूलर्स हु रूल्ड ऑन मगध एंड एक्सपेंड फैलाया, विस्तार किया साम्राज्य का, दूर तक के क्षेत्रों में इसका फैलाव हुआ। तो ये हुआ फर्स्ट रीजन, ये था पॉलिटिकल कॉजेस। आई होप कि आप इसको समझ गए। अब सेकेंड टॉपिक की बात करते हैं। पॉलिटिकल कॉजेस में हमने देखा डायनेस्टीज के बारे में पढ़ा हम लोगों ने, और डायनेस्टीज के राजाओं के बारे में पढ़ा, बिम्बिसार, अजातशत्रु, उदयी भद्र, शिशुनाग, कालाशोक, महापद्मनंद, गणानंद, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक एंड पुष्यमित्र, सुंग और अग्निमित्र, जैसे योग्य शासक हुए। आपके इस चैप्टर में 6th century BC to 6th century AD तक का काल पढ़ेंगे, तो आप वहां पे देखेंगे कि गुप्ता डायनेस्टी तक काबिल आई है। आप इसमें कुछ और लोगों के नाम जोड़ सकते हैं, सातवाहनों के, साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में थे, कुषाण के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पे थे इंडिया के, लेकिन कुषाणों के सिक्के चंपा तक मिले, अंग तक मिला। इट मे बी पॉसिबल कि मगध भी उनके राज्य में रहा होगा। तो आप एक संपूर्ण एक विकसित भारत को देख सकते हैं इस काल में। ओके, आइए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। ये तो हुआ पॉलिटिकल कॉजेस, सेकेंड कॉजेस की बात करते हैं, और वो सेकेंड कॉजेस होगा पॉलिटिकल के बाद इकोनॉमिकल कॉजेस। सेकेंड कॉजेस में इकोनॉमिकल कॉज, में यदि आप देखें तो यहां पे कई सारी चीजें आपको मिलेंगी। जैसे फर्स्ट कहां पे था मगध, दोआबा गंगेटिक रीजन में, गंगेटिक रीजन इज मीन फर्टाइल लैंड,
क्या हुआ? सरप्लस प्रोडक्शन हुआ। आयरन माइंस होने के कारण, आयरन इक्विपमेंट्स, आयरन इक्विपमेंट्स थे वहां पे, लोहे के हथियार, एग्रीकल्चर, और आर्मी पर्पस, देन आफ्टर नेविगेशन फैसिलिटी, नेविगेशन फैसिलिटी डेवलप्ड थी, रिवर एंड लैंड रूट्स थ्रू रिवर, मोड ऑफ कम्युनिकेशन वॉज डेवलप, इंडस्ट्री ट्रेड एंड कॉमर्स वॉज डेवलप्ड, एंड देयर आफ्टर टैक्स एंड लैंड रेवेन्यू टैक्स, ये सारे रीजन थे इकोनॉमिक में, इकोनॉमिक कारणों में। अब देखिए इकोनॉमिक कॉजेज में क्या थे, पहला गैंगेटिक रीजन में था, फर्टाइल लैंड थी, और जब फर्टाइल लैंड होगा तो सरप्लस प्रोडक्शन होंगे, सरप्लस प्रोडक्शन होगा तो एक ऐसा ग्रुप आ जाएगा आर्टिसियंस का, जो कि प्रोडक्ट करेगा, गुड्स का निर्माण करेगा, वस्तुएं बनाएगा, और इन वस्तुओं का निर्माण करके जब प्रोडक्शन तेजी से होगा तो फिर मार्केट आर्टिसियन आएगा, प्रोडक्शन होगा, मार्केट्स बनेंगे, और फिर पूरी इंडस्ट्री डेवलप हो जाएगी सीक्वेंस वाइज चले। तो देन आफ्टर आयरन माइंस होने के चलते आयरन के उपकरण धातुएं, अब प्लाव में प्लग में जो लोहे का हल था, हल लोहे के बनाए जाने, तो गहरी जुताई होती थी, गहरी जुताई से प्रोडक्शन होते थे। नेविगेशन फैसिलिटीज रिवर न केवल स्ट्रेटेजिकल वे से अच्छी थी बल्कि इन्हें मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन भी अवेलेबल कराती थी, चीप मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। कम्युनिकेशन सिस्टम थ्रू लैंड रूट, थ्रू रिवर रूट, और इसके साथ इंडस्ट्री ट्रेड एंड कॉमर्स प्रॉपर डेवलप हुए, और सबसे महत्वपूर्ण टैक्स टैक्सेशन सिस्टम दैट वॉज डेवलप। अर्थशास्त्र पढ़िए, इफ यू नो अबाउट दैट अर्थशास्त्र, ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू कैन इजीली अंडरस्टैंड दैट द कौटिल्या, इट मीन्स चंद्रगुप्त टीचर्स चाणक्य, हु गिवन द प्रॉपर इंफॉर्मेशन अबाउट द टैक्स एंड टैक्सेशन सिस्टम ड्यूरिंग मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन। तो ये सारे रीजन्स हैं, एक्सेप्टेड अदर ऑल्सो, आप उनके साथ और को जोड़ सकते हैं, इंक्लूड कर सकते हैं। तो दीज आर द रीजन्स जो कि मगध के डेवलपमेंट के कारण बन रहे थे। आई होप कि आप इन चीजों के आधार पे, फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, इकोनॉमिकल कॉजेस में गंगेटिक रीजन में होने के कारण फर्टाइल लैंड, सरप्लस प्रोडक्शन होने के चलते आर्टिसंस का आर्टिसन डेवलप हुए, सेल्फ डिपेंडेंट हुए उन अनाजों पे जो सरप्लस से आती थी, प्रोडक्शन हुआ, मार्केट बने, उससे टाउन और सिटी का डेवलपमेंट हुआ। देन आफ्टर आयरन माइंस, आयरन इक्विपमेंट बनने से न केवल मिलिट्री पर्पज के लिए
बेनिफिशियल थी वो, बल्कि एग्रीकल्चर के लिए भी बेनिफिशियल बनी। नेविगेशन फैसिलिटीज, इट मींस चीप मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मोड ऑफ कम्युनिकेशन आल्सो दैट वाज डेवलप्ड फॉर इंडस्ट्री, ट्रेड एंड देन आफ्टर टैक्स। ये सारी चीजें थी जो प्रॉपर फॉर्म में डेवलप कर रही थी। चलिए ये हुआ, नेक्स्ट देखिए अगला, और क्या कॉजेस थे, नेक्स्ट कॉजेस। थर्ड कॉजेस है, थर्ड कॉजेस है ज्योग्राफिकल कंडीशन। ज्योग्राफिकल कंडीशन, इट वॉज ऑल्सो हेल्पफुल फॉर द राइज ऑफ द मगध। हाउ? द पाटलिपुत्र पाटलिपुत्र दैट कवर्स पांच पहाड़ियों से, फाइव माउंटेन्स से, फाइव माउंटेन्स से गिरा हुआ था, साथ ही साथ फॉरेस्ट और साथ ही साथ गंगा एंड सोन रिवर। अब एक साथ तीन चीजें इनको अवेलेबल हो रही थी। अगर हम डेमोग्राफी की बात करें पाटलिपुत्र की, तो डेमोग्राफी ऑफ पाटलिपुत्र इट इज वेरी क्लियर कि एक तरफ पांच पर्वत थे, दूसरी तरफ जंगलों से गिरा हुआ था, और तीसरी तरफ पूरब में ये गंगा और सोन नदियों से गिरा हुआ था। तो अब अलग अलग जगहों से क्या मिलती थी, देखिए माउंटेन से इनको सिल्वर, आयरन, फॉरेस्ट से इनको वुड, एलिफेंट, और गंगा एंड सोन रिवर से इनको कई सारी चीजें, अ सीरीज ऑफ फैसिलिटीज दैट वाज अवेलेबल किससे, गंगा और सोन नदियों से। क्या क्या मिलती थी मैं कुछ काउंट करा देता हूं, जैसे चीप मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, फर्स्ट, सेकेंड सिक्योरिटी, थर्ड फिशरीज इंडस्ट्री, फोर्थ फर्टाइल लैंड, सारी चीजें इनको यहां से मिल जाती थी। तो ज्योग्राफिकल कंडीशन भी इनके लिए हेल्पफुल थी, इट वॉज वेरी हेल्पफुल फॉर डेवलपमेंट ऑफ मगध, राइज ऑफ मगध। चलिए ये था हुआ थर्ड पॉइंट। अब बात करते हैं पॉइंट फोर की, अगेन अगर इसको बात करें ज्योग्राफिकल कंडीशन की, डेमोग्राफी की, तो वी कैन इजली अंडरस्टैंड अबाउट दैट। ओके, द फोर्थ कॉजेज दैट इज द रिलीजियस कॉजेज, धार्मिक कारण। सिक्स सेंचुरी बीसी में नॉट ओनली इन इंडिया बट ऑल्सो होल वर्ल्ड द डिफरेंट डिफरेंट सोशल रिफॉर्म दे गिव इन द मैसेज फॉर देयर सोसाइटी, लाइक कांगजी इन चीन, जरथुस्ट इन ईरान, प्लेटो अरिस्टॉटल एंड सॉक्रेटिस दे वर इन ग्रीक, सिमिलरली कंफ्यूशियस इन चाइना, कांगजी इन चाइना, एंड इन इंडिया बुद्धिज्म एंड जैनिज्म लाइक द एंटी रिएक्शनल रिलीजियस सेक्ट किसके, ब्राह्मणिकल रिलीजन के विरुद्ध। बुद्धिज्म एंड जैनिज्म एंड अदर 64 सेक्ट्स आल्सो प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल लोगों के अंदर अवेयरनेस जगाने की। उन्होंने हर उस चीज का विरोध किया जो
व्यक्ति के अंदर, जो लोगों के अंदर इस भावना का विकास करती थी कि वो व्यक्ति को जन्म के आधार पर छोटा, जाति के आधार पर छोटा, जो यज्ञ कांड थे, जो बलि चढ़ाई जाती थी उन पे रोक, वेदों की अपौरुषता उन पे रोक, भगवान के अस्तित्व इस पे रोक न मानना, इस तरह के तमाम सारे चीजों को उन्होंने खंडित कर दिया और कुछ नई नहीं दिया राइट टू इक्वलिटी के आधार पे। तो ये जो महत्वपूर्ण रोल थे, ये जो स्टेप्स थे, दैट वाज टेकन बाय द न्यू रिलीजियस टीचर, दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट वाज आल्सो प्ले वेरी प्रोमिनेंट रोल इन द राइज ऑफ मगध, बुद्धिज्म एंड जैनिज्म। इफ यू विल ऑब्जर्व अबाउट द टीचर ऑफ मेन टीचर ऑफ बुद्धिज्म एंड जैनिज्म, आई एम सेइंग अबाउट महावीर स्वामी एंड गौतम बुद्ध, द बोध गया दैट इज सिचुएटेड इन द नाउएडे गया नियर पाटलिपुत्र पटना वैशाली, वेयर द बर्थ प्लेस वैशाली, दैट इज बर्थ प्लेस ऑफ महावीर स्वामी, 24th तीर्थंकर ऑफ जैनिज्म। इन लोगों ने एक नई क्रांति लाई, सोशल रिवोल्यूशन लाया, और ये क्रांति एक बड़े स्वरूप में डेवलप हुई, विकसित हुई। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स। ओके, चलिए, ये तो हुआ फोर रीजन। अब एक और रीजन की बात कर लेते हैं। अगर हम कल्चरल पे बात करें, सांस्कृतिक कारणों पे बात करें, तो मगध पे मैंने कल आपसे कहा था, आई हैव इनफॉर्म यू दैट अकॉर्डिंग टू ब्राह्मणिकल टेक्स्ट सतपथ ब्राह्मण गौतम विदेह माथव, द स्टोरी ऑफ विदेह माथव, विदेह माथव स्टार्टेड टू एक्सपेंड द आर्यन कल्चर फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, सब सैंधव प्रदेश से वो पूरब की ओर बढ़ा, मुंह में आग की ज्वाला लेते हुए वैश्वानर, और वो जब पूरब की तरफ बढ़ा तो सदा नीरा के तप पे आके उसकी ज्वाला बुझ गई और वो कहता है कि यहां के लोगों को जलोदर हो जाए। तो इसका मतलब इट मीन्स कि अब ये जो बात कह रहे हैं वो ये कि एक तरीके से पूरी संस्कृति जो जो मगध में थी वो ब्राह्मणिकल कल्चर को नहीं फॉलो करती थी, वो संस्कृत नहीं बोलती थी, प्राकृत भाषा का प्रयोग करती थी। अगर आप बौद्धिज्म और जैनिज्म के जो स्टार्टिंग फेज के सर्मन्स जो दिए गए, उपदेश दिए गए इन टीचरों के द्वारा, उनको देखिए, महावीर स्वामी ने अर्ध मागधी में उपदेश दिया, गौतम बुद्ध ने भी पाली भाषा को, पाली स्क्रिप्ट को एक्सेप्ट किया, प्राकृत भाषा में उन्होंने अपने उपदेश दिए, उन्होंने संस्कृत को नहीं अपनाया। तो इस तरीके से उनके कल्चर अलग थे। महापद्मनंद जो शूद्र था, शासक बना, जो वर्ण सिस्टम को विरोध चेंज करता था, इट मीन्स उस पर चोट करता था। पुष्यमित्र सुंग जो ब्राह्मण था, शासक बना। तो इस तरीके से तमाम सारे आपको यहां पे कल्चरल रिवोल्यूशन भी दिखाई देगा, ये भी कारण थे मगध के डेवलपमेंट के। तो इसके आधार पे राइज ऑफ मगध को आप आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। गुड बाय एंड टेक केयर।